हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है रितेश और ये है अजारिया। हम दोनों को नए टॉयज खरीदना और उनके साथ खेलना बहुत पसंद है। आज हमने मैग्नेटिक टाइल्स मंगवाई हैं। ये नॉन स्पॉन्सर्ड वीडियो है, हमें नहीं पता है कैसे जाने वाले, तो हम अभी अनबॉक्स करेंगे उसको अजारिया और मैं, और फिर देखेंगे हाउ वी कैन प्ले विद दिस टॉय। आर यू एक्साइटेड? आर यू एक्साइटेड? मुझे तो पसंद है। पसंद है? यस, लेट्स गो। बच्चे में समय छोटा था ना, तो मैं बोलता थी कि अच्छी थी सब मेरी सुनते। अच्छा, रियली? तो ये स्नैपट्रॉन मैग्नेटिक टाइल्स 60 पीसेस सेट। इसके अंदर अलग अलग तरह के सेट है। सो आई थिंक 16 स्क्वायर्स हैं, 15 ट्राइंगल्स, अलग अलग शेप्स है, एंड देन टायर्स भी है इसके अंदर। तो वी आर वेरी एक्साइटेड, लेट्स ओपन दिस। तो ये हैं टोटल 60 शेप्स। अलग अलग तरह के टाइल्स हैं इसमें। स्क्वायर टाइल्स हैं अलग अलग कलर्स के, ऑरेंज, ब्लू, रेड। आई थिंक ये काफ़ी अच्छे इन्वायरमेंट्स में, अच्छी अच्छी लाइट्स में अच्छे लुक एंड फील आएगी इससे, which helps obviously. वो Triangles, we have triangles. ये 6 triangles हैं। बड़े वाले हैं। बड़े वाले triangles भी हैं ग्रीन कलर के, एंड देन छोटे triangles भी हैं बस ब्लू कलर के। वो कौन? ये ग्रीन और ये वाले भी हैं, ये रहे। वो है फिर हमारे पास कुछ यूनिक शेप्स हैं, राइट? जैसे ये एक शेप है काफ़ी अच्छी, ये काफ़ी अच्छी शेप्स हैं। ये क्या अच्छे ये जो आर्टिक है, ये देखिए येलो कलर के सेम तरह के बट डिफरेंट कलर्स में, जो बहुत ही सही वो है। ये ई टाइप कुछ शेप है, बहुत ही अच्छा। एंड ये आई थिंक सबसे यूनिक चीज़ है, ये एक बेस है दैट यू कैन यूज टू बिल्ड कार्स, ट्रक्स, समथिंग टू रोल। बहुत ही यूनिक शेप दी, आई थिंक, विच हेल्प्स, राइट? एंड देन देर आर विंडो शेप्स, देर आर अदर विंडो शेप्स। I think this is more like a door shape actually. मुझे बोला And इसमें then ऑर्डर है। rectangles भी हैं इसके अंदर। And ये काफ़ी अच्छी यूनिक शेप्स हैं अगेन, तो काफ़ी मल्टीपल तरह के ऑप्शंस दिए गए हैं इसके अंदर। And then yes, end of the day it's about your imagination, what you want to do. आप ये आर्ट्स बना सकते हैं, फ्लावर्स बना सकते हैं, हाउस बना सकते हैं, तो यू कैन डू एनीथिंग, राइट? एंड ये तो एक आइडिएशन बुक है, इसके अलावा आप कुछ भी कर सकते हैं, व्हाटएवर यू फील लाइक। ज़ारे ने फेंस बनाई है, इसमें अपने टॉयज है। उप्स, फेंस गिर गई। फिर से बना देंगे, कुछ नहीं, फिर से बन जाएगा। Sorting them, सारे कलर्स एक साथ रखते हो। ब्लू का है आपके साथ? ये है, ओके। आपके कौन से?
सो अब नाइट टाइम हो गया फ्रेंड्स, हमने काफ़ी खेला इसके बाद, हम और उसको एक्सपेरिमेंट करेंगे, नई नई शेप्स, नई नई चीज़ें। अभी के लिए हम उसको पैक करके रख रहे हैं। आई थिंक इट्स इम्पोर्टेंट टू कीप द बॉक्स जिसके अंदर ये आया है, बिकॉज तो गुम होने के बहुत चांसेस होते हैं इन चीज़ों के, स्पेशली विद स्मॉल चाइल्ड्स। ठीक है, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग आवर वीडियो। हम और न्यू न्यू टॉयज, न्यू न्यू चीज़ें लेके आएंगे। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग आवर video. Azaria, do you want to say bye? Do you want to say bye to friends? Bye. Thank you for watching.